सब्सक्राइब कीजिए एमडी टेक्निकल चैनल को और लेटेस्ट सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए। ये हविंग की आवाज़ आएगी आपको। ये इसमें प्ले आ गई है। यूँ अगर आप टल्ला देंगे तो ये रन कर जाएगा, लेकिन हेलो दोस्तों, एमडी टेक्निकल चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर इस प्रकार का टेबल फैन है और आपका जो टेबल फैन है जाम हो रहा है या रुक जा रहा है चलते चलते अचानक से, या 5 मिनट 10 मिनट या आधे घंटे में रुक जाता है, तो उसे ठीक कैसे करें। तो उसे ठीक करने के लिए सबसे पहले हमें इसे खोलना होगा। खोलने के लिए पूरी प्रोसेस है, इसमें कहाँ से खुलेगा। तो ये दोस्तों आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे नट और बोल्ट लगे हुए हैं। तो इस नट बोल्ट को हम ढीला करेंगे और उसके बाद में ये जो रिंग है ये नीचे की तरफ पुश करेंगे तो ये निकल आएगी। हमने इसे ढीला कर लिया और ये आप देख सकते हैं कि ये नीचे की तरफ पुश करा तो हमने ये ऊपर की जाली और अंदर की जाली आ चुकी है। तो दोस्तों, ये जो फ़ैन है ये यूँ घुमाने पे एकदम फ्री चलता है, लेकिन जैसे ही इसमें हम करंट का वायर लगाते हैं तो ये एकदम से जाम हो जाता है और हविंग की आवाज़ करने लगता है, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में देखा। तो उस हविंग की आवाज़ को बंद करने के लिए इसे हमें सबसे पहले खोलना होगा। तो हम फटाफट से इसे खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। कि आप देख सकते हैं कि पहले मैंने इसका जो पंखड़ी के लिए ऊपर का जो नट बोल्ट टाइप का है उसे हमने इसे निकाला है। अब मैं इसे चला कर दिखाता हूँ दोस्तों, तो आपको भी पता चलेगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो आपको भी समझ में आया कि ये हविंग करना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब मैंने लाइन दे दी, लेकिन ये चालू नहीं हुआ। टल्ले दे रहे हैं तो चालू हो रहा, लेकिन हविंग की आवाज़ अभी भी आ रही है। हविंग की आवाज़ आएगी आपको। ये इसमें प्ले आ गई है। यूँ अगर आप टल्ला देंगे तो ये रन कर जाएगा, लेकिन कुछ समय बाद में ये वापस से जाम हो जाएगा। जैसे हाथ से अपन रोक देंगे इसे तो ये रुक जाएगा। ये कुछ इस प्रकार से। इसे हम थोड़ा सा घुमाएंगे और आप ये देखेंगे कि यहाँ पे इसका कंट्रोलर है, जो कि कम ज़्यादा चाल होती है इससे। हम ये जो पोजीशन है, यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं इसके। आप देख सकते हैं कि स्क्रू दिखाने की कोशिश करूँगा मैं आपको। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्क्रू लगे हुए हैं। इन्हें हम खोल लेंगे तो ये पूरा जो ढक्कन है वो बाहर की तरफ आ जाएगा। तो हमारी जो मोटर है वो दिखने लगेगी। तो दोस्तों, आप देखेंगे कि हमारी जो मोटर है वो फ्री हो चुकी है और अब हम इसे आराम से निकाल सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि हमारी जो मोटर है मिनी मोटर है, बच्चा कूलर में जो लगती है वाली मोटर है, लेकिन ये 1 इंच स्टेटर वाली मोटर है जो कि हाई स्पीड है। और ये बनी है 3 तार में, और इसमें जो कैपेसिटर लगा है वो 315 कैपेसिटर लगा है इसके अंदर स्पीड बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों, हम इसे तीनों वायरों को हम इसे निकाल कर इसे चेक करेंगे कि मोटर में कोई दिक्कत तो नहीं है। तो दोस्तों, आप देखेंगे कि इस मोटर में प्ले बहुत ज़्यादा है, घराहट की आवाज़ भी कर रही है। तो इसे हम ओपन कर देखेंगे और ये जो मोटर है यहाँ से ओपन होगी। ये तीनों नट बोल्ट हम खोल देंगे चारों, तो ये मोटर पूरी बाहर हो जाएगी। तो इसे हम पहले खोल लेते हैं। खोलने के लिए हमें 8 नंबर टामी की आवश्यकता होगी। 8 नंबर टामी इस प्रकार की आती है। तो इसे हम इस प्रकार से इसे खोलेंगे। तो आप देखेंगे कि इसका जो शाफ्ट है नीचे की तरफ से ख़राब हो चुकी है, पूरी ब्लैक हो चुकी है और ये जाम हो चुका था। ये इसमें रगड़ भी आ चुकी है और ये जो बुश है ये भी ख़राब हो चुका है। तो हम शाफ्ट और बुश दोनों चेंज करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल मतलब चलने लायक है ही नहीं है ये।
और अब हम इसकी जो साफ्ट है वो चेंज करेंगे। और ये जो साफ्ट है बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाती है दोस्तों। और सबसे पहले हम इसके जो लॉक है सेफ्टी पिन उसे हम बाहर की तरफ निकाल देंगे ठोक ठोक कर, ताकि ये आराम से निकल जाए और हमारी जो साफ्ट है उसे हम निकाल सकें। ये नई वाली साफ्ट है और ये पुरानी वाली साफ्ट को हम निकाल देंगे। और ये वाला जो बुश है, एक बुश भी निकलेगा इसमें से, तो बुश भी हम डालेंगे और ये साफ्ट भी हम डालेंगे। साफ्ट सबसे पहले हम साफ्ट निकाल लेते हैं इसकी। दोस्तों इसका बुश भी हमने चेंज कर दिया है, आप देख सकते हैं इसका बुश। और ये हमारी जो साफ्ट है वो भी चेंज कर दी है। अब हम इसे फिटिंग करेंगे। दोस्तों हमारी जो मोटर है कंप्लीट हो चुकी है और ये आप देख सकते हैं कि ये मोटर हमारी रन करना स्टार्ट हो गई है। और अब हम हमारा जो टेबल फैन कंप्लीट कर लेते हैं, उसमें फिटिंग कर लेते हैं। और उसकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना और बेल पे क्लिक करके बेल आइकन पर जरूर दबाना। दोस्तों ये कंप्लीट हो चुका है, इसका चला कर दिखाता हूँ मैं। अभी ये आप देख सकते हैं इसकी हवा की आवाज़ भी आपको आ रही होगी। ये हाई स्पीड फैन है और ये सीरीज वायर में चल रहा है, तो आप देख सकते हैं कि वो बल्ब भी रनिंग कर रहा है, मतलब कम जल रहा है सीरीज वायर में। और ये अगर डायरेक्ट चलाएंगे तो बहुत स्पीड है इसकी।